बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त और हेल्दी रेसिपी, बैंगन का जो कच्चा भरता बनाते हैं उसको बनाने का तरीका, जिसको बैंगन का रायता भी कहते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और इंस्टेंट बन के रेडी होता है। गर्मियों में तंदूर की रोटी के साथ खाने का इसको मज़ा ही कुछ और है। चलिए बगैर टाइम वेस्ट किए हम अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने जो है 3 अदद बैंगन लिए हैं, उसको जो है मैंने गैस के ऊपर जला दिया था, यानी पका लिया था उसको। अगर आपके घर में तंदूर है या चूल्हा है तो आप उसमें भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने 1 अदद बड़े साइज़ का टमाटर और 4 से 5 अदद हरी मिर्चें जो हैं वो भी मैंने सेक ली थी चूल्हे पे। बैंगन को जो है मैंने छुरी की मदद से अच्छी तरह से जो है फेंट लिया था या कूट लिया था उसको चम्मच की मदद से। उसका जो डंठल है ऊपर वाला वो हमने निकालना नहीं है, उसका जो टेस्ट है वो हमारा जो है फ्लेवर उसके अंदर आएगा। उसके बाद साथ ही मैं बना रही थी पका हुआ बैंगन का भरता, और मैं जब मेरा ये भरता बन जाता है तो मैं इसमें लेमन डालती हूँ। ये बहुत ही मज़ेदार बनता है। और साथ ही फरमाइश पर मैंने बनाया था जी रायता, रायता बैंगन का। और जो है उसके बाद मैंने टमाटर और हरी मिर्चों को कुंडी डंडे में जो है मैंने कूट लिया था। बैंगन आपके सामने मैंने मैश किए थे। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा जो है नमक ऐड किया था, और इसको मैं अच्छी तरह से जो है कुंडी डंडे में कूट लूँगी। मिक्सी जार में हमने इसको ब्लेंड नहीं करना, इससे उस तरह का टेस्ट नहीं आता। और उसके बाद जी ये सारा कुछ जो मैंने अभी कूटा है अपने हाथों से वो मैं इसके अंदर शामिल कर दूँगी। इसमें ज़्यादा मैंने कोई मसाला ऐड नहीं किया, बस इन सारी चीज़ों को जो है आग के ऊपर जला के मैंने जो है उसको कूट के अच्छी तरह से डाला। उसके बाद मैंने बारीक चॉप किया हुआ प्याज इसके ऊपर ऐड किया है। उसके ऊपर मैंने फिर से दोबारा से थोड़ा सा नमक ऐड किया था, क्योंकि हमारे बैंगन में और प्याज में जो था वो नमक बिल्कुल नहीं था। इसको फिर मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। मिक्स जो है हमने इसको अच्छी तरह से करना है ताकि हमारी सारी जो चीज़ें हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँ। उसके बाद 1 कप दही अच्छी तरह से फेंट के मैंने इसके अंदर डाला था। फेंटा मैंने अच्छी तरह से था ताकि वो जो फुट्टियाँ इसके अंदर ना आएँ, ये बिल्कुल जो है यकजान हो जाए। ये देखिए बिल्कुल मलाई की तरह हमारा जो है ये रायता बन के रेडी हुआ है। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही कमाल की ये रेसिपी है। पराठे के साथ चाहे खाएँ आप तंदूर की रोटी के साथ, बहुत ही मज़े का लगता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।